बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे व्यूअर्स, कैसे हैं आप? उम्मीद करते हैं आप खैरियत से होंगे। दोस्तों, जैसा कि आपको मालूम है, मोटरवे और हाईवे को कट लगाया गया था। ये साथ ही मोटरवे है और ये हाईवे है। जहां पर कट लगाया गया था ताकि सतलुज का पानी जो है ना, जो नया बंद टूटा है, वो दूसरी जगहों पर जा सके। तो उस जगह से लोग जो है ना बाई कश्ती जो है ना सफ़र कर रहे हैं, इधर को लोग उधर जा रहे हैं और इस तरह जो है ना लोग गुजर बसर कर रहे हैं। तो तकरीबन परसों के दिन जो है ना गवर्नमेंट ने पाबंदी लगा दी थी कि लोग जो है ना ओवरलोडिंग कर रहे थे और कश्तियों के डूबने का ख़तरा होता था। लेकिन अब क्योंकि पानी थोड़ा सा कम भी हो गया है और लोग भी बड़े आराम से जो है ना सफ़र कर रहे हैं। ये देखिए प्यारे व्यूअर्स, एक किस्म का दरिया बना हुआ है और यहाँ पर जो है ना लोग इधर से उधर और वन साइड से दूसरी साइड पे सफ़र कर रहे हैं। ये जी एक खैमा बस्ती है जहाँ पर काफ़ी सहूलियात जो मुतासिरीन को दी गई हैं, जैसे सोलर प्लेट है, बच्चों के खिलौने हैं और 2 वक्त का खाना है। माशाल्लाह